आशा के मोती चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको डबल बॉर्डर के फंदे आसान तरीके से बताने जा रही हूँ। ये फंदे सिंगल धागे से डलते हैं, बिल्कुल सिंपल और सिंगल धागे से। बिल्कुल सिंपल धागे से बिल्कुल सिंपल डलते हैं धागे पे। फंदे इसकी पहले शुरू, कहीं कोई उधेड़ना नहीं है, कुछ नहीं है, बहुत आसान तरीके। इसको धागे को थोड़ा पक्का कर लो यहाँ पे। पहले सीधा, फिर आगे धागा, फिर ऐसे उल्टा ऐसे उतार देना है, ऐसे बिना बने। देखो बिना बने ऐसे कर, फिर एक सीधा, फिर आगे धागा उल्टा, हमने बिना बुने उतार लेना है। एक सीधा, एक बिना बुने उतार लेना, एक सीधा, एक बिना बुने, एक सीधा, एक बिना बुने उतार लेना। एक सीधा, एक उल्टा, बिना बुने उतारना है। सीधा बना लेना, उल्टा बिना बुने से धागा ऐसे आगे करके, एक सीधा फिर आगे धागा किया, फिर उल्टा ऐसे बिना बुने उतार दिया, फिर सीधा, फिर ऐसे एक सिलाई डलती है। दूसरी सिलाई में भी हमने ऐसे करना है। ये उल्टा आया पहले हमारा, तो इसको बिना बुने उतार लेना हमने, ऐसे धागा पीछे करके सीधा हमने एक सीधा बना लिया। ये उल्टा है जो, इसको फिर ऐसे आगे धागा करके पीछे घुमा लेना बिना बुने, एक सीधा आगे धागा किया, उल्टा ऐसे उतारा, धागा पीछे किया, फिर सीधा बना लिया, फिर आगे ऐसे, एक सीधा बना लिया, फिर ऐसे, उल्टा बिना बुने उतारना है, धागा ले करके सीधा लेने को, बिना बुने उतार लेना। ये हमारी दो सिलाई डल चुकी हैं बस। अब पहले सीधा है, ये हमने सीधा बना लेना। अब हमने ये ऐसे सिलाई घुमा के, ये उल्टा आ गया, इसको उल्टा डालना, फिर अंदर को सिलाई घुमा लिया से, ये सीधा। देखो ये सिलाई ऐसे घुमा देंगे हम, ये उल्टा आ गया, धागा पीछे, अंदर को ऐसे सिलाई घुमा ली, ये सीधा आ गया, फिर ऐसे ये देखो ऐसे घुमा लिया, फिर ये उल्टा, ये देखो फिर ऐसे घुमाया, ये सीधा। अंदर से बाहर की तरफ घुमाओगे तो उल्टा, फिर
फिर अंदर से ऐसे सीधा, अंदर से बाहर किया उल्टा, बाहर से अंदर को किया तो सीधा। बहुत इजी वे में है, ये देखो ऐसे घुमा लिया हमने सिलाई, ये लेफ्ट साइड की सिलाई घुमा ली हमने, ये देखो ऐसे घुमाया सीधा, ये देखो अंदर से बाहर, ये उल्टा, ये देखो ऐसे सीधा। ऐसे सिलाई घुमाते जाओ, ये बॉर्डर, ये देखो बाहर से अंदर को घुमा लिया, नीचे सीधा, ये देखो दो स्लाइड डाल के बता, एक सीधा, बताती हूँ डाल के चार सिलाई में, ये देखो ऐसे बॉर्डर सिंपल, ये देखो बहुत आसान ढंग से बताया मैंने आपको ये डबल फंदे डालने।